हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। तो गाइस आज मैं आपके लिए फिर से लेके आया हूँ लैब्राडोर पपीज़। गाइस ये अवेलेबल है उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद में। तो मैं जैसे कि हर वीडियो में कहता हूँ, प्लीज़ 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 डिलीवरी के पीछे मत पड़िएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद जा सकते हैं या वहीं पर रहते हैं, सिर्फ तभी ओनर से कॉन्टैक्ट कीजिएगा। ओनर का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर है, तो आप उनसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर इन पपीज़ के प्राइस की बात करें तो मेरे हिसाब से सही है, क्योंकि भाई ने इनका जो प्राइस रखा है वो बहुत ही जेन्युइन प्राइस है। 10,000 का मेल है, 8,000 की फीमेल है, ऑफ वाइट कलर के पपीज़ हैं। बाद बाकी अगर आप चाहें तो आप इनसे और निगोशिएशन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये पपीज़ मेरे नहीं है तो मुझे नहीं पता कि इसमें और निगोशिएशन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। वो सिर्फ भाई ही बता पाएंगे। तो गाइज आई होप मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। अगर मैं कुछ भूल रहा हूँ तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। तो गाइज चलिए, आप टाइम नहीं यूज़ करते, आप लोग वीडियो देख लीजिए।